my chest, क्या my chest, हम देसी हिप हॉप के नशे में, we rapping get checks, क्या my chest, मीडिया के लांचों से बचे हुए दिल में सब रख के ये माइक पे फटेंगे, सिलेबस की तरह सिलेबल्स रटेंगे, या मैजिकल बेटा कलम में जादू है, रुकता नहीं बेटा ये कलम बेकाबू है, खुद का नहीं तेरा ये जिन्नों की आमद है, कुछ दिनों में फिर आनी सबकी शामत है, ये हमाकतें तेरे इख्तिताम की वाज़े अलामत है, you know मेरे साथ कितने साल से तलहा यूनस 8x स्कोप जैसा फोकस ब्रो, मैं तो मेरे लिल होमी से भी इंस्पायर्ड हूँ, रफ चाइल्डहुड लेकिन भाई लाइफ्स गुड, स्टूडियो ही घर चर्चे और फास्ट फूड, 24 घंटे रेडी मदरफकर लेट्स डू इट, जब मैं तेरे जैसा नहीं तो मेरे जैसा क्यों है, मारे